जाने का रास्ता बहुत ही खूबसूरत है। तो जिस तरह तुसीं इस फिल्म विच देख रहे हो ते आले दुआले दे दृश्य देख रहे हो कि जिउं ही आपां लास वेगस तो निकलदे हां ते छोटे पहाड़ ने जिहड़े शुरू हो जांदे ने तो जिन्हां दे उपर कोई भी दरख्त नहीं है। सो आले दुआले झाड़ियां हन, बंजर जमीन है, रेगिस्तान है ते तुसीं देख रहे हो कि किस तरह के पहाड़ ने ये देखने नूं बड़े खूबसूरत लगते हैं। उपर आकाश कितना खूबसूरत लगता है, इस तरह के जिन्हें किसी कलाकार ने पेंटिंग्स कीतियां होंदियां ने। तो ये जिहड़ा इलाका है ये मूल निवासियों का इलाका है, ज़्यादातर उन्हां दीयां रखां हन। तो इत्थे जिहड़ा हाईवे जाता है इसकी स्पीड 65 किलोमीटर प्रति घंटा है। से ट्रैफिक कोई ज़्यादा नहीं है इस ते छोटे छोटे पिंडों के ने रस्ते दे विच ते उन्हां पिंडां दा एक अपना कल्चर है। छोटी छोटियां डिस्पेंसरियां ते मेल बॉक्स ने जिहड़े सारे वो घरां दे बाहर लगे हुए ने। ते इन्हां पहाड़ां दा रंग जो है वो गुलाबी, लाल ते ग्रे जानी सुरमे रंग का, तो इस तरह का रंग है। तो रास्ते दे विच सानूं हूवर डैम भी आया तो तुसीं देख रहे हो तो आ हिस्सा है। तो तुहानूं ये भी थोड़ा जिहा दिखाउंदे चलदे हाँ तो इस दे बारे आपां वीडियो फिर बनावांगे। तो ये भी असीं देखिआ। तो ये सारा ही रास्ता बड़ा खूबसूरत सी। तो जे तुसीं कदे लास वेगस ते ट्रिप ते आवो तो ग्रैंड कैनियन जरूर जाना, हूवर डैम भी देखना राज, तो ग्रैंड कैनियन भी जाना। तो चलो मैं तुहाडे नाल बहुत ही गलबात नहीं करदा। तो तुसीं इन्हां दृश्यां नूं माणो अते जदों भी जावो इत्थे तो जरूर ग्रैंड कैनियन जरूर जाना, लास वेगस तो ग्रैंड कैनियन। तो उम्मीद है देखो खूबसूरती हवा बहुत तेज है। बोलो घट